शाह चिचा को रेडी करते हुए अब जाना है गाड़ियों में, फिर से मौज मजा होने वाला है। सब जने एक एक अपनी गाड़ी लेके बैठ गए हैं। अरे बैठो भैया गाड़ी में। भाई जरा ब्रेका फेल दिख रहे हैं गाड़ियों के, जरा देख के चलाओ, टक्कर लग जाएंगी। उन्होंने ऑन करने गए हुए हैं, क्या आएगी क्या नहीं। यहाँ भैया दो पूरा फुल एंजॉयमेंट कर ले रहे हैं। शाह तुम बैठो आ रहे हो गाड़ी में, अच्छे ओफो। अरे चीचा कभी बैठे आ रहे हो तुम? अरे देखो, अरे ये नारे वारे नको निकालो, बोलो आ रहे हो इसको। शाह चिचा को रेडी करते हुए, शाह चिचा को रेडी कर दिया। बोला बहन लो चिचा, जरूरी है। क्या हुआ भैया, स्टार्ट हो गया अपना? स्टार्ट हुआ, स्टार्ट कर दो भाई। दल्ला जी ऐनक पहन के आंखों में से। हाँ मेरे के नहीं। तो पकड़ो, पकड़ो जिम में डाल लो भाई, जिम में डाल लो। मेरी वीडियो लेना है कहीं को बोले तो। भैया हेलो जी, वीडियो लो। स्टार्ट हो गया? बैठो, मैं स्टार्ट करता हूँ बोले तो। पूरे चल रहे वो, पूरे चल रहे। भैया स्टार्ट करो। पूरा फिरो, हैंडल गोल फिरो जी। आप एक्सीलेटर दो।